है। बेहतरीन मुसलमान वो है जिसका बीवी के साथ अच्छा सलूक हो। जब तक आपको सब्र और बर्दाश्त करना नहीं आएगा, आपकी ज़िंदगी खूबसूरत नहीं हो सकती। गुस्से को पीना सीखो, गुस्से को दबाना सीखो, गुस्से के वक्त चुप रहना सीखो, तो आपकी ज़िंदगी बड़ी खूबसूरत हो जाएगी। दिल दरिया समंदरों डूबे, कौन दिलानिया जाने हो, विच्चे बेड़े विच्चे झेड़े, विच्चे वंज मुहाने हो। मेरे नबी ने घरों को आबाद करने का एक खूबसूरत तरीका बताया कि इस ज़ुबान पे काबू कर लो, इस ज़ुबान पे काबू कर लो, खामोश रहना सीख लो। गुस्से के बीवी को गुस्सा चढ़ जाए तो खामिंद चुप कर जाए, खामिंद को गुस्सा चढ़े तो बीवी चुप कर जाए।